अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो बंदा सूरह मुल्क को तिलावत करता है अल्लाह ताला उसे कब्र के अजाब से महफूज फरमा सकता है। ये सूरह मुल्क दुनिया में ही नहीं बल्कि क़यामत के दिन भी अल्लाह ताला के बारगाह में गवाही देंगी, अर्ज करेगी, या अल्लाह ये कलाम तेरा ही है या नहीं? तो अल्लाह ताला फरमाएगा हाँ ये मेरा ही कलाम है, और फिर वो सूरत अपने पढ़ने वाले के लिए शफाअत और बचाव का जरिया बन जाएगी। मैं पूछना चाहता हूँ अपने नौजवानों से, सूरह मुल्क से भी बेहतर कोई दोस्त हो सकता है जो आपको तन्हा भी नहीं छोड़ता है?